फ़ोन पुराना होने पे फ़ोन स्पीकर का जो साउंड है धीरे धीरे कम हो जाता है। आपको टेंशन नहीं लेना है। अगर आपके भी फ़ोन का साउंड जो है कम हो चुका है, आपके फ़ोन स्पीकर का साउंड जो है मूवी देखते वक्त या ऑडियो सुनते वक्त जो है काफ़ी लो क्वालिटी का निकल रहा है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। इस वीडियो को अगर आप अंतिम तक देख लेते हो तो बिल्कुल फ़ोन के साउंड को आप ज़्यादा जो है कर पाओगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो पसंद आ रहा है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ से लाइक कर देना है। वीडियो लाइक इसलिए करना है क्योंकि फ्री का लाइक है, लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता है। और शेयर पे टच करके इसको दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर करना है। कमेंट बॉक्स में आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं उस जगह का नाम लिख के आप लोग जरूर भेजिएगा। कमेंट करने वाले पहले 100 जो है यहाँ पे कमेंटेटर जो भी होंगे उनमें से किसी 5 कमेंटेटर को जो है यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा और एक जो है SD कार्ड जो है यहाँ पे गिफ्ट किया जाएगा। तो अगर आप SD कार्ड लेने के लिए तैयार हो तो अपने अपने जगह का कमेंट में नाम लिख के जरूर भेजिएगा। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं दोस्तों कि आप जो है अपने फ़ोन स्पीकर का जो साउंड है उसको जो है कैसे बढ़ाओगे। तो फ़ोन स्पीकर साउंड को बढ़ाने के लिए हमें जो है क्या करना है, फ़ोन के सेटिंग में जाना है। आज मैं आपको 2 तरीका बताऊंगा। इस दोनों तरीका का यूज करके ना फ़ोन के आप स्पीकर साउंड को बिल्कुल आप बूस्ट कर पाओगे, आवाज़ को जो है 2 गुना कर पाओगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। आपके फ़ोन में जहाँ भी सेटिंग दिखता है उसके सेटिंग में जो है आपको जाना है। तो फ़ोन सेटिंग में हम चले जाते हैं। फ़ोन सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं साउंड सेटिंग है, तो साउंड वाला ऑप्शन पे आपको टच करना है। साउंड वाला सेटिंग पे आपको जो है जाना है। तो यहाँ पे आपको साउंड सेटिंग मिलेगा, देख सकते हैं साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट है, तो इसके ऊपर आपको टच करना है। उसके बाद ना आपके सामने यहाँ पे ये साउंड सेटिंग सब जो है आपको बंद मिलेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये जो डॉल्बी एटेम्प्ट दिख रहा है यहाँ पे देखिए, इसको स्टार्ट करना है, इसको स्टार्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे इक्वलाइजर जो दिख रहा है, इक्वलाइजर के अंदर जाना है और इन सब को जो है फुल हाई आपको कर देना है, ठीक है। यहाँ पे ये नॉर्मल में रहेगा ना, तो नॉर्मल से आपको कस्टमाइज वाला पे टच करके इन सब को फुल कर देना है। तो ये भी तरीका है जहाँ से फ़ोन के साउंड को आप हाई जो है कर सकते हैं। ये पहला तरीका हुआ। अगर ये सेटिंग आपके फ़ोन में नहीं दिया तब आप क्या करोगे, तो दूसरा तरीका है आपके फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर पे बूस्ट साउंड लिख के सर्च करना है। ये एप्लीकेशन जो है आपको दिखेगा, तो इसको आपको इंस्टॉल करना है। ये एप्लीकेशन का डाउनलोड काफ़ी ज़्यादा है, देख सकते हो 4.3 का रेटिंग है और 5 करोड़ जो है प्लस यहाँ पे डाउनलोड है। तो 5 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड है, तो समझ सकते हैं कि ये जो है कितने लोगों ने जो है यहाँ पे डाउनलोड किया है। तो वर्क करता होगा तभी जाके जो है इतना डाउनलोड है। आइए अब इस एप्लीकेशन को ना अब जो है हम यहाँ पे ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कि इसमें जो है आप फ़ोन के साउंड को कैसे जो है 2 गुना करोगे। गाइस जब इसको ओपन करोगे तो ये इस तरह से ओपन जो है होगा डिस्प्ले पे ही। आपको जो है इस सेटिंग के अंदर जो यहीं से जाना पड़ेगा। तो सेटिंग के अंदर जाते हैं और मैक्सिमम एलोवेट के अंदर जाके इसको 80 सेट कर लेना है। मैं 80 इसलिए कर रहा हूँ कि अगर अभी फर्स्ट टाइम ही 100 सेट कर लोगे तो हो सकता है स्पीकर जो है आपका फट जाए। तो यहाँ पे 80 ही करना है, 80 से ज़्यादा नहीं करना है। उसके बाद वॉल्यूम जो है यहाँ पे फुल कर दीजिएगा और बूस्ट जो है यहाँ पे पहले 30-40% पे ले जाके साउंड जो है सुनिएगा। अब कोई भी साउंड सुनोगे ना, ये देखिए तो ज़्यादा निकलेगा। अब ये साउंड निकल रहा है जो अभी 30% पे ही बूस्ट है। अब यहाँ पे 80 पर करते हैं और ये देखिए साउंड जो है फटेगा, इतना जो ज़्यादा निकलेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं स्पीकर बूस्ट का जो है यहाँ पे एक आइकन भी दिखने लगा है। तो यहाँ से आप जो है बढ़ा के देखिएगा। अगर फिर भी कम आपको लग रहा है तो यहाँ पे सेटिंग में जाके इसको जो है 100 कर लीजिएगा। उसके बाद देखिएगा तो यहाँ पे जो है 100 का ऑप्शन आएगा। अब 100 पे जो है आपका स्पीकर भी जो है ब्लास्ट हो जाएगा, इतना ज़्यादा साउंड निकलेगा। तो इस तरह से आप फ़ोन के साउंड को 1000 गुना भी जो है आप ज़्यादा कर सकते हैं।